हेलो मिस्टर हकीम जी। आपको किसी ने तहे दिल से कॉल किया है हकीम जी। कृपया करके अपना कॉल रिसीव कर लीजिए हकीम जी। अपना ज़रा से टाइम निकाल कर उससे बात कर लीजिए हकीम जी। अपना 2 मिनट टाइम निकाल कर उससे बात कीजिए हकीम जी। आपका बहुत ही अर्जेंट कॉल आया है जी। कृपया करके अपना कॉल रिसीव कर लीजिए हकीम जी। हेलो मिस्टर हकीम, प्लीज़ पिक अप द फोन। प्लीज़ पिक अप द फोन। योर फोन इज रिंगिंग हकीम जी। कृपया अपना कॉल रिसीव कर लीजिए।